हेलो गाइज, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो इस वीडियो के अंदर अपन एस्ट्रा माइक्रोवेव स्टॉक का टेक्निकल एनालिसिस देखने वाले हैं। ब्रोकरेज हाउसेस ने क्या टारगेट दिए हैं वो भी अपन देखेंगे। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको स्टॉक से रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो इस चैनल पर मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। और इसके डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं कि स्टॉक ने यहाँ पे ऑल टाइम हाई जो है वो 290 रुपये का लगाया है। उसके बाद में अपने को अच्छी खासी स्टॉक में गिरावट देखने को मिली है और यहाँ पे स्टॉक ने 180 रुपये पे सपोर्ट लिया है, जो कि आप देख सकते हैं इसके लिए रेजिस्टेंस था पहले। और इसके ब्रेकआउट के बाद में स्टॉक फर्स्ट टाइम इस लेवल पे आया है और इसमें अपने को बाइंग देखने को मिली है इसी लेवल से। और यहाँ ऊपर से देखें तो स्टॉक का जो ट्रेंड है वो यहाँ पे स्टॉक डाउन ट्रेंड का बना चुका है। अभी शॉर्ट टर्म के लिए देख सकते हैं इसके जो हाई है वो स्टॉक ब्रेक नहीं कर रहा है, बट अपने को यहाँ पे इसके लो है वो अपने को ब्रेक होते हुए दिख रहे हैं और नए लो स्टॉक में देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक डेली चार्ट पे इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। इस पे मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस लेके स्टॉक नीचे की तरफ आ चुका है। अभी देखें तो इस कैंडल ने इसका ब्रेकआउट दिया है, देख सकते हैं काफी एक अच्छा ब्रेकआउट इसमें अपने को देखने को मिला है। अभी स्टॉक 227-28 पे ट्रेड कर रहा है और इसका इमीडिएट जो रेजिस्टेंस है वो 230 रुपए पे है, जहां स्टॉक एक बार रेजिस्टेंस लेके नीचे की तरफ आया है और अभी अगेन उसी लेवल के पास में अपने को देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे स्टॉक में इस कैंडल ने इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया है और अगर स्टॉक यहाँ पे 230 रुपए जो कि इसके लिए रेजिस्टेंस है उसका ब्रेकआउट अगर देता है तो स्टॉक अपने को 245 लेवल और 250 लेवल के टारगेट अपने को शॉर्ट टर्म के अंदर दे सकता है। और यहाँ पे जो स्टॉप लॉस है वो इस ब्रेकआउट कैंडल के नीचे का होना चाहिए। अगर स्टॉक यहाँ पे 230 लेवल जो कि इसकी रेजिस्टेंस है उसका ब्रेकआउट नहीं देता है तो स्टॉक अपने को नीचे की तरफ देखने को मिल सकता है। बट यहाँ पे जो चांस है वो मोस्ट प्रोबेबली अपसाइड देखने को मिल रहे हैं। काफी एक अच्छी बुलिश कैंडल अपने को देखने को मिल रही है और यहाँ पे ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट भी स्टॉक ने दिया है। तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे चांस है कि अपने को 245-250 स्टॉक में टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अभी अगर ब्रोकरेज हाउसेस के स्टॉक पर आए देखे तो यहाँ आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने इसका टारगेट प्राइस 250 रुपए दिया है और यहाँ पे एनालिस्ट ने इसका जो टाइम पीरियड है वो 1 ईयर का दिया है, यानी 1 ईयर के अंदर ये स्टॉक इस टारगेट को अचीव कर सकता है। तो गाइस इसमें ट्रेडिंग या फिर इन्वेस्टिंग करने से पहले एक बार खुद से एनालिसिस जरूर कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पे अगर नए तो सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।